नमस्कार आ, सारी दोस्तानों और जो आ, मेरे कराटे प्लेयर्स हैं कराटे लवर हैं उनके लिए सबसे पहले उनको होस्ट बोलूँगा और आज गुरमेल नगर में एक वन डे का कंपटीशन रखा गया जो आशियारा कराटे सेल्फ डिफेंस एसोसिएशन की तरफ से है तो इसमें 100 प्लस स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो कुछ बच्चों की टेस्ट भी हो रहा है और कुछ कंपटीशन भी कर रहे हैं और इसमें ब्लैक बेल्ट ब्राउन क्यू बेल्ट ग्रीन बेल्ट मतलब तो कलर बेल्ट की टेस्ट भी हो रहे हैं और इस प्रोग्राम में हमारे मुख्य मेहमान जो है दिनेश सिंह राठौड़ जी है यशवंत सिंह छापा जी है और हमारे स्कूल के डायरेक्टर ओ पी वर्मा सर हैं और सानिया शर्मा जी हैं जो हमारे मुख्य मेहमान हैं और आज हम सवेरे नौ बजे स्टार्ट किया है और ये चार बजे तक हमारी ये प्रोग्राम चलेगा तो सारे कराटे वाले जितने भी लवर हैं उनको बोलूँगा यार जो पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चा कुछ सेल्फ डिफेंस करे अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाए आज के जो जनरेशन है बड़ा मुश्किल है रास्ते में अकेले जाना मुश्किल है कोई मोबाइल स्केच कर ले जाता है कोई हमारा नेकलेस वगैरह ले जाता है बहुत सारे इस तरह के घटना होता है शहर में अगर हम सेल्फ डिफेंस और कराटे सीखते हैं तो इस चीज़ से हम बच सकते हैं तो सबको मैं ये एक छोटा सा एडवाइस दूंगा कि मार्शल आर्ट और कराटे में पार्टिसिपेट करें सीखे अपने आप को आत्मरक्षा करें और इन सब चीज़ों से बचाएं कितने कितने उम्र के बच्चे हैं मेरे पास बच्चे हैं जो चार साल से बच्चे हैं सीखने आते हैं और ऊपर का तो कोई है ही नहीं है साठ सत्तर साल का भी बच्चे सेल्फ डिफेंस सीख सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है एज का कोई लिमिट नहीं है इसमें कि इतनी लिमिट वाले बच्चे सीख सकते हैं बट मिनिमम चार साल का बच्चा हो तो हम उसे हम स्टार्ट कर सकते हैं तो और मेरे पास चार साल के लड़कियां लड़के हैं जो सीख रहे हैं और अच्छा परफॉर्म भी करते हैं तो अभी तक जो बच्चों ने कहाँ तक पहुँच चुके हैं बच्चे मेरे पास बच्चे डिस्ट्रिक्ट लेवल से खेल के स्कूल लेवल से खेल के नेशनल इंटरनेशनल तक खेल चुके हैं और ऑलमोस्ट मैं बोलूँगा मेरे पास लुधियाना में पंजाब में मेरे पास कम से कम नहीं तो नहीं पचास ब्लैक बेल्ट तैयार हो चुके हैं जो कोच लेवल में जाके अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्कूल में कोचिंग देते हैं और अपना अपना कोच आ, कोचिंग सेंटर भी चला रहे हैं और ये बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म है जो अपने आगे जाके बड़े बड़े स्कूल में कोचिंग के लिए भी आप आ, जा सकते हो या कोई डिफेंस लाइन में जैसे कोई भी जॉब आपको चाहिए उसके लिए बड़ा बेनिफिट करता है ये सेल्फ डिफेंस कोई डिफेंस जैसे कोई मिलिट्री में जाएगा कोई पंजाब पुलिस में जाता है कोई नेवी में कोई एयरपोर्ट या एयरफोर्स में जाना चाहता है उसके लिए बड़ा बेनिफिट करेगा आगे जाके तो कैसे देखते हो पंजाब सरकार को जैसे स्कूलों में सभी जगह करवाना चाहिए बच्चों को सिखाना चाहिए सेल्फ हाँ बिल्कुल पंजाब को मैं करना चाहिए क्या पंजाब क्या ऑल इंडिया में करना चाहिए मैं बोलूँगा और पंजाब में करते भी है कुछ फोर्टी डेज़ के क्लास गवर्नमेंट की तरफ से होता है ये ईयरली फोर्टी डेज का होता है ਬਟ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਪੂਰੇ ਸਾਲੋ ਸਾਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੋ ਚਾਹੇ ਉਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਸਕੂਲ ਹੋ ਅੱਜ ਸ਼ਿਮਲਾਪੁਰੀ ਲਹਾਰੇ ਦੇ ਨੇੜੇ ਐਸਡੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਾਟਾ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੇ ਅਸ਼ੋਕ ਰਾਉਲ ਜੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਸਵੇਰ ਦੀ ਔਰ 1.5 200 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਾਗਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਗਿਣਤੀ ਹਜੇ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਪਿੱਛੋਂ ਆ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਚੇ ਐਸੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਤੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਅ ਸ਼੍ਰੀ ਦਿਨੇਸ਼ ਜੀ ਸਾਡੇ ਰਠੌਰ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵਾਲੀਬਾਲ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀ ਨੇ ਤੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਐਸਡੀ ਸਕੂਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਜੀ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੈਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਕਾਰਾਟੇ ਸਿੱਖਣ ਸਿੱਖ ਕੇ ਆਪਣੀ ਹਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨਗੇ ਹਫਾਜ਼ਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਨੂੰ ਇਸੇ ਕਾਰਾਟੇ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਹਫਾਜ਼ਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਆ ਔਰ ਬੱਚੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਦਿਨੇਸ਼ ਰਠੌਰ ਇੱਕ ਵਾਲੀਬਾਲ ਪਲੇਅਰ ਹਾਂ जो आज कंपटीशन कराया जा रहा है कराटे का इनको देख के आज मुझे भी बहुत हौसला आ रहा है क्योंकि बच्चे बहुत उत्साहित है और इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं अशोक जी का जो इतना कंपटीशन करा रहे हैं क्योंकि सौ डेढ़ सौ बच्चा आया है तो इनको देख के बहुत एक हौसला आ रहा है आज मेरी भी पूरी जवानी की आज वो आ रही है याद आ रही है कि मैं भी खेलता था मैं भी एक इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर वालीबॉल का तो मुझे ये बुलाते रहते हैं ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਕੋ ਵੀ ਹੌਸਲਾ ਦੇਤੇ ਰਹਤੇ ਹਨ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕੋ ਕਈ ਕਿਟ ਕਈ ਕੁਝ ਹਮ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਸੰਸਥਾ ਦੁਆਰਾ ਇਨਕੋ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ओपी ਵਰਮਾ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕਾਰਾਟੇ ਚੈਂਪੀਅਨ ਅਸ਼ੀ ਹਰੇ ਕਾਰਾਟੇ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਦਾ ਹੈ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਵਾ ਕਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਹੈ ਐਸਟੀ ਮੈਮੋਰੀਅਲ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਸਕੂਲਾਂ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਤੇ ਬੈਲਟ ਟੈਸਟ ਵੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਾਟੇ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਸਿੱਖਿਆ ਕਰਨ ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਣੀ ਸੈਲਫ ਡਿਫੈਂਸ ਆਪਣੀ ਰੱਖਿਆ ਆਪ ਕਰ ਸਕਣ ਥੈਂਕ ਯੂ